بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. سب سے پہلے اللہ رب العالمین کی تعریف, اللہ رب العالمین کے شکر گزار ہیں کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں اور آپ کو یہاں پر اکٹھا فرمایا ہے اور ایک نیک مقصد سے, ایک نیک نیتی کے ساتھ ہم لوگ یہاں بیٹھے ہیں. اللہ تعالی ہمارے اس بیٹھنے کو اور جو لوگ بھی اس کو آرگنائز کیے ہیں, اللہ رب العالمین ان تمام لوگوں کی کوششوں کو قبول فرمائے اور ان کے لیے اللہ تعالی بہترین بدلہ دنیا اور آخرت میں نصیب فرمائے, آمین. آج کے اس پہلے کلاس کا جو ٹاپک دیا گیا ہے, علامت قیامت کی چھوٹی نشانیاں, یعنی مائنر سائنس سائن, یعنی چھوٹی چھوٹی وہ علامتیں قیامت کے تعلق سے کہ قیامت کے ظاہر ہونے سے پہلے پہلے جو چیز عام ہو جائے گی سماج میں, معاشرے میں, دنیا میں. ویسے دیکھا جائے تو وہ بہت ساری ہیں, 40-50 کے قریب ہیں چھوٹی چھوٹی علامتیں. اور مطالعہ کرنے سے, اسٹڈی کرنے سے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ یہ جتنی علامتیں ہیں, چھوٹی چھوٹی علامتیں, سب پوری ہو گئی ہیں. قیامت کی 10 بڑی نشانیاں ہیں, میجر سائن, وہ باقی ہیں جو بیک ٹو بیک قیامت سے پہلے ہوں گی اور پھر قیامت آ جائے گی. لیکن اس سے پہلے, بڑی نشانیوں سے پہلے کچھ چھوٹی چھوٹی نشانیاں ہیں, وہ ہمارے سماج اور معاشرے میں آج دیکھنے کو ملتی ہیں اور بہت ساری ہو چکی ہیں. تو اسی کو میں مختصر انداز میں, شارٹ میں, جو جو اہمیت کے حامل ہیں, آدھے گھنٹے میں تو پوری بات نہیں ہو پائے گی کہ 50-60 نشانیوں کو گنائے, آدمی ڈیٹیل کے ساتھ, تفصیل کے ساتھ سمجھائے بتائے, لیکن جو جو اہم چیز ہے اس کو آپ کے سامنے رکھا جائے گا, بیان کیا جائے گا. اب یہ قرآن شریف کی ایک آیت پڑھی گئی سورہ حج کی سورہ نمبر 22 کی آیت نمبر 1 اور 2 میں. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا, یا ایھا الناس اتقوا ربکم, اے لوگو اپنے رب سے ڈرو, ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم, بے شک قیامت کا زلزلہ, شیء عظیم, ایک بہت بڑی چیز ہے, کوئی چھوٹی موٹی چیز نہیں ہے, بہت بڑی چیز ہے. یوم ترونھا, بڑی چیز کیا ہے, آگے اس کا اللہ رب العالمین کچھ ایگزامپلس کے ذریعے سے سمجھائیں. یوم ترونھا تذهل کل مرضعۃ عما ارضعت, کہ جس دن, یعنی جس قیامت کے دن حاملہ, حمل والی چیزیں, عورت ہوں یا کوئی انسانوں میں سے ہو یا جانوروں میں سے, ہر حمل شدہ چیز اپنی حمل کو وضع کر دے گی, نکال دے گی, حمل ساقط ہو جائے گا, گر جائے گا. قیامت کی سختی کو دیکھ کر کے, وتضع کل ذات حمل حملها تذهل كل مرضیا, ہر دودھ پلانے والی اپنے دودھ پلانے والے کو بھول جائے گی, میرا بیٹا کون ہے, بیٹی کون ہے. اس طرح جانوروں میں جو نسل, کچھ نسل ہے, جنریشن ہے, وہ لوگ سب بھول جائیں گے کہ ہم کس کے ماں باپ ہیں, میرا بیٹا بیٹی کون ہے. اور ہر حمل والی عورتیں اپنی بچوں کو گرا دے گی. وترى الناس سكارى وما هم بسكارى, اور اتنا بڑا زلزلہ ہوگا کہ لوگوں کو دیکھنے میں ایسا معلوم ہوگا کہ لوگ نشے میں ہیں. جیسے آدمی شراب پی کر کے یا کسی نشے والی چیز کا جو ایڈکٹ ہوتا ہے, اس کو آدمی جب استعمال کرتا ہے تو وہ نشے میں ہوتا ہے اور دیکھ کے لگتا ہے کہ اس کے اوپر کوئی جنات سوار ہے, کوئی بھوت سوار ہے, ایسی ایسی حرکت کرتا ہے. اللہ نے کہا وترى الناس سكارى وما هم بسكارى, لیکن یہ کوئی نشہ وشہ نہیں ہوگا, ولكن عذاب الله شدید, لیکن اللہ تعالیٰ کا عذاب ہی اتنا سخت ہوگا کہ اللہ کے عذاب کی سختی کی وجہ سے لوگوں کا یہ معاملہ ہوگا. یہ آیت پڑھ کر کے اپنی بات کو آگے بڑھاتے ہیں.
पहले मैं ये बता दूं कि क्लास एक अलग चीज़ होती है और दुरूस और मस्जिदों में जो प्रोग्राम्स होते हैं वो एक अलग तरह का होता है। क्लास की मतलब होता है कि पढ़ने और पढ़ाने वाले, सुनने और सुनाने वालों के दरमियान जो आपस में एक कनेक्शन होता है, एक बातचीत का एक गुफ्तगु होता है, कन्वर्सेशन टाइप की कुछ चीज़ें होती हैं। लेकिन मसाजिद में जो खुतबात होते हैं, जो दुरूस होते हैं, उसमें मामला ये होता है कि खतीब या इमाम साहब या आलिम साहब अपनी बात को सामने पहुंचा करके बात ख़त्म करते हैं। वो एक होता है, वो दर्स होता है, एक बयान होता है, एक नसीहत होती है। लेकिन क्लास का मामला कुछ और होता है, जहाँ जिसको जो समझ में ना आए वो पूछता है और वो चीज़। लिहाजा ये क्लास का एक सेशन है, तो लिहाजा हम लोग इसको क्लास की तरह ही पढ़ेंगे, क्लास की तरह ही समझेंगे, और इसमें हमारी बातचीत भी होगी, गुफ्तगु भी होगी, ताकि ये बात पता चले कि समझने वाले भी, सुनने वाले और सुनाने वाले सब साथ दे रहे हैं, सब साथ में पढ़ रहे हैं। तो इंशाल्लाह कुछ सवाल मेरे तरफ़ से होगी और प्रोग्राम के बाद कुछ होंगे तो कुछ सवाल आप लोग की तरफ से भी होगा, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को का तरीक़ा था सिखाने का कि किसी इंपॉर्टेंट चीज़ को अगर कोई बताना होता तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले सवाल करते थे। सवाल करने के बाद जवाब नहीं मिलता था तो फिर वो जवाब देते थे, और ये तरीक़ा है टीचिंग का, सिखाने का, ताकि सवाल करने के बाद जब जवाब दिया जाता है तो ज़्यादा ज़हन के अंदर बैठता है। तो आइए शुरू करते हैं। क़यामत की अलामतों में से एक अलामत ये है, छोटी निशानियों में से, कि समाज और माशरे में, दुनिया के अंदर फितने बहुत ज़्यादा फैल जाएंगे, फितनों का ज़ुहूर होगा, यानी फितने ज़ाहिर होंगे। फितने का क्या मतलब? फितना अगर हम कहते हैं फितना, तो हमारे ज़हन में कौन सी बात आती है? फितना मतलब क्या, उसको कोई डिस्क्राइब कर सकते हैं, यानी उसको कोई वजाहत कर सकते हैं, जिसके ज़हन में कुछ आ रहा हो जो भी। फितना मतलब गलत काम, फॉर एग्ज़ाम्पल चोरी, डकैती, ये सब। भाई ने जवाब दिया। और कोई जिसके ज़हन में कोई बात आती है फितना के ताल्लुक से, मतलब फितना बोले तो क्या, शर्माने वाली बात ही नहीं है। कोई जो आ रहा है कुछ भी जो ज़हन में आ रहा है बोल सकते हैं, कोई इशू नहीं है। फितना का कोई एग्ज़ाम्पल दिए, जैसे चोरी, डकैती, ये सब। और इसके अलावा फितना बोले तो समीर, कुछ भी। देखिए फितना असल कहते हैं, फितने का माना होता है कुरान और हदीस की अगर इसमें डिफिनेशन में देखें, फितने का मतलब होता है आजमाइश, टेस्ट। अल्लाह ने कहा सूरह तगाबुन में आयत नंबर 12 है, फरमाया इन्नमा अमवालुकुम व औलादुकुम फितना, बेशक कि तुम्हारे माल जो तुम्हारे पास हैं और तुम्हारी औलाद, ये फितना है। तो क्या मतलब? हमारे पास जो माल है हम उससे भाग जाएं, बेटा लोग फितना है, बेटा वो घर से भगा दें या खुद घर से भाग जाएं? नहीं, ये एक टेस्ट है। क्या आप अपने माल को किस तरह से इस्तेमाल कर रहे हैं, अपने औलाद के साथ कैसे आप डील कर रहे हैं, औलाद के साथ क्या मामला आपका है, कैसे उसको उसके साथ बर्ताव कर रहे हैं। तो किसी चीज़ को फेस करना और उसको उसके साथ मुकाबला करना या उससे डील करना, समझौता करना, तो ये तमाम चीज़ें हैं जो प्रोसेस होता है, इसको आम जुबान में कुरान के फहम के अतबार से उसको कहते हैं फितना, यानी आजमाइश। फितने का एक माना ये भी होता है कि आदमी किसी ऐसी चीज़ में पड़ जाए जो धोखे वाली चीज़ हो। जैसे कि भाई ने कहा कि दुनिया और माशरे में, समाज में एक मासूम आदमी भी कभी किसी फितने के अंदर मुब्तला हो जाता है और उसके अंदर, जैसे मिसाल के तौर पर रास्ते में किसी लोगों से झगड़ा हुआ, लड़ाई झगड़ा हुआ, एक किसी का एक्सीडेंट हो गया, अब लोग भीड़ लगा के खड़े हैं वहाँ, या किसी में कोई लड़ाई झगड़ा हो गया किसी मामले को लेकर,
बहुत लोग वहाँ जमा हैं। लड़ाई करने वाले दो लोग थे, चार लोग थे, पांच लोग थे, लेकिन वहाँ खड़े कितने लोग हैं, 20-25 लोग खड़े हैं। पुलिस की वैन आई, पुलिस लोग आए, पुलिस आ करके दो चार लोगों को ऐसे उठा कर लेके चली गई थाने में, जो सिर्फ खड़े होकर देखने वाले थे या जो बाद में आकर देख रहे थे क्या हुआ क्या हुआ, उन्हीं को पुलिस उठा कर ले गई, उनके ऊपर बहुत सारे चार्ज लगा दिए, धारा लगा दिए और उनको एक दो दिन तक जेल में बैठना पड़ा, बहुत सारे मामलात हुए। तो ये मासूम आदमी था, ये सिर्फ देखने गया था कि एक्सीडेंट किसका हुआ क्या हुआ, लेकिन पुलिस उसको उठा कर लेकर चली गई। लिहाजा वो जिस मामले को फेस कर रहा है, पुलिस से जो डील कर रहा है, थाने में जा कर के जो बेचारा परेशान हो रहा है, उसमें उसने कोई गलती नहीं है, लेकिन फिर भी वो उसको फेस कर रहा है। इसको क्या कहते हैं, फितना, कि बेचारा फितना में पड़ गया, बेचारा मुसीबत में पड़ गया। तो मुसीबत में पड़ना या फितना में पड़ना एक ही चीज़ है। तो फितना के माने हमारे सामने दो चीज़ें आई, फितना के मतलब एक माना हुआ टेस्ट, आजमाइश, दूसरा ये है कि कोई ऐसी मुसीबत कि जिसमें इंसान पड़ जाता है, जिसमें आदमी इन्वॉल्व हो जाता है, जाने में अनजाने में किसी भी एतबार से धोखा में आकर के इन्वॉल्व हो जाता है। तो भाई ये यहाँ पर जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हदीस है, अल्लाह के नबी ने फरमाया, बादिरु बिल आमाल फितनन कक़ता लैल मुज़लिम, कि जल्दी आमाल में जल्दी करो, जितना ज़्यादा हो सके नेक आमाल की ज़्यादा करने की कोशिश करो, जितना ज़्यादा हो सके। कक़ता लैल मुज़लिम, अंधेरी रात की तरह फितने आने से पहले, यानी वही चीज़ कि आगे चल करके ऐसे ऐसे फितने आएंगे, आदमी घर से बाहर भी कदम निकालेगा तो कौन आदमी किसको कहाँ से किडनैप कर ले, चोरी का इल्ज़ाम लगा दे, या कुछ किसी के साथ कुछ भी हो सकता है, जैसा कि अभी हालात है, माहौल है। तो इसलिए कहा गया कि आमाल जितना ज़्यादा हो सके जल्दी जल्दी कर लो, रात यानी अंधेरी रात जो होती है उस तरह फितने आएंगे तुम्हारे सामने। एक आदमी को पता नहीं होगा कि हमने क्या किया, किस चीज़ की हमको सज़ा मिल रही है, आदमी को पता नहीं चलेगा, लेकिन आदमी सज़ा भुगतेगा, उसके लिए कोर्ट कचहरी का दौड़ लगाएगा, उसको पता नहीं होगा भाई हमारी गलती क्या है, कसूर क्या है। तो बहुत सारे ऐसे मामले हो सकते हैं। आगे फरमाया, युस्बिहु रजुल मुमिनन व युस्बिहु काफिरन वयुमसी काफिरन, फरमाया एक आदमी सुबह को मोमिन होगा, शाम को वो कुफ्र वाला अमल कर लेगा। वयुमसी का मोमिनन वयुस्बिहु काफिरन, शाम को कोई आदमी मोमिन होगा, सुबह सुबह होते होते वो कुफ्र वाला अमल कर बैठेगा। यानी एक आदमी मोमिन है, मुसलमान है, लेकिन किसी ऐसे एक्टिविटी की वजह से, ऐसे काम की वजह से, ऐसी थिंकिंग की वजह से वो इस्लाम से कभी कभी बाहर चला जाता है और उसको पता नहीं होता कि अरे हम तो इस्लाम से बाहर हो गए हैं। फिर उसके बाद वो नमाज़ पढ़ता है, कुरान पढ़ता है, रोज़ा रखता है, कोई चीज़ वैलिड नहीं, सब इनवैलिड, कोई कबूल नहीं हो रहा है। तो आपको पता नहीं है कि आप मुसलमान हैं कि नहीं हैं, और आप अमल किए जा रहे हैं और आपका वो अमल कबूल नहीं हुआ, इसको क्या बोलते हैं, ऐसा फितना कि इंसान को पता ही ना चले कि हम उसमें इन्वॉल्व हो चुके हैं। क्यों, शाम को मोमिन था, सुबह होकर के काफिर हो गया, सुबह होकर के कुफ्र में था, शाम होते होते कोई अच्छी सोच आई, कोई अच्छी चीज़ पढ़ा, मोमिन हुआ। तो कब क्या हो जाए, इसीलिए कहा जाता है कि आदमी जब किसी को सुने, जब नॉलेज कहीं से आदमी इल्म हासिल कर रहा है, तो देखे कि हम किससे इल्म हासिल कर रहे हैं, किसकी बात हम सुन रहे हैं, उसका जो पढ़ने लिखने का ज़रिया क्या था, कहाँ से पढ़ा है, ऑथेंटिक है कि नहीं, ऑथेंटिसिटी जो होता है उसको देख करके आदमी पढ़े सुने, तब क्या होता है, आदमी सही दिन पर गामजन रहता है। वरना एक आदमी है कि आदमी यूट्यूब खोला किसी मसले को जानने के लिए, कोई मसला हम फंसे हुए हैं, मिसाल के तौर पर हमको हज करना है या ज़कात देनी है, अब मस्जिद के इमाम साहब से पूछने जाएंगे, टाइम नहीं है, पांच वक्त नमाज़ पढ़ने के लिए अगर टाइम नहीं है मस्जिद में, तो सवाल पूछने के लिए कौन जाएगा मस्जिद में। तो आदमी का एक शॉर्टकट रास्ता होता है कि जो
मुफ्ती साहब हमारे होते हैं वो कौन होते हैं? मुफ्ती गूगल साहब, ये हमारे मुफ्ती। शॉर्टकट, हर इंसान के हाथ में एक मुफ्ती साहब होते हैं जिनका नाम गूगल होता है। कोई मसला हुआ उसमें डाले, सामने मसला आ गया। अब कितने वेबसाइट्स हैं उस मसले पे बताने वाले, हर वेबसाइट उस सवाल के जवाब में, हर वेबसाइट में अलग अलग आपको ऑप्शन मिलेगा, आप किस में क्लिक करना चाहते हैं और आपको जवाब कौन सा लेना है ये आपको तो नहीं पता। आप क्लिक किए, जो सामने इन्फॉर्मेशन आया आपने उसको, उस पर अमल किया, वो सही था कि गलत था, ऑथेंटिक था कि क्या था नहीं था, आप उसको तहकीक नहीं किए। चलिए, इससे ज़्यादा और आदमी वजाहत देखना चाहता है कि चलो हम उतना तो हम समझ नहीं पाते हैं गूगल से। अब यूट्यूब में सर्च किया, किसी भी इमाम साहब का, किसी भी आलिम साहब का, किसी मुफ्ती साहब का कोई स्पीच आ गया सामने। अब वहाँ भी कोई ऐसा स्पेसिफिक आपको पता नहीं है, ख़ास वजाहत के साथ नहीं मालूम है कि हम जो सुनने जा रहे हैं उनकी तालीम क्या है, वो कहाँ से पढ़े हैं, वो कैसा बताते हैं, इसको आदमी नहीं देखता है। क्या देखता है? दाढ़ी कितनी लंबी है, पगड़ी कितना बड़ा है, जुब्बा कुब्बा कितने बड़े हैं, लाइव्स कित, उसको सब्सक्राइब कितने मिले हैं चैनल को, और उसके अलावा डेकोरेट कैसा किया हुआ है यूट्यूब में, ये तमाम चीज़ें देखता है। व्यूवर्स कितने हैं, लाइक्स कितने मिले हैं, कमेंट्स में क्या तारीफ़ है कि कमेंट्स में तारीफ़ नहीं है, इन तमाम चीज़ों को देखकर एक आदमी जज करता है कि इनको सुनना चाहिए कि नहीं सुनना चाहिए। ये चीज़ क्या होता है इंसान को, इसको भी क्या कहते हैं? फितना। यानी ऐसी चीज़ में पड़ जाना जिसके बारे में आपको कन्फर्मेशन कुछ पता नहीं है कि हम जो चीज़ ले रहे हैं, जो चीज़ इल्म हासिल कर रहे हैं, वो सही है या गलत है, दुरुस्त है या दुरुस्त नहीं है। तो जो डिफिनेशन बताया गया शुरू में कि फितना किसको कहते हैं, एक आजमाइश को, टेस्ट को, और एक वो चीज़ जो सामने वाले को पता ना हो वो क्या है लेकिन उसमें फंस गया, इन्वॉल्व हो गया, मुसीबत जिसको कहते हैं। तो लिहाजा इल्म के मामले में भी अल्लाह के नबी, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक आदमी इल्म को सही तौर पर हासिल नहीं करने की वजह से सुबह सुबह मोमिन होगा तो शाम होते होते वो कुफ्र कर बैठेगा। शाम को वो मोमिन होगा, पक्का सच्चा मुसलमान होगा, लेकिन सुबह होते होते वो कुफ्र करने वाला हो जाएगा। तो ये चीज़ इसकी वजाहत हुई कि आदमी इल्म अगर सही जगह से हासिल करता है तो वो मोमिन का मोमिन रहेगा, और इल्म सही जगह से हासिल नहीं करेगा तो वो मोमिन से, इस्लाम से निकल जाता है। आइए आगे चलते हैं। इसी तरीके से फितने में एक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक वजाहत फरमाई कि क़यामत से पहले एक फितना ये होगा कि फितना मशरिक़ के इलाके से निकलेगा, ज़्यादा मशरिक़ के इलाके से। मशरिक़ में कौन सा इलाका पड़ता है? इराक़ का इलाका जो पड़ता है मशरिक़ की तरफ से। उसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है, अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं, रईतु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युशीरु इला अल-मशरिक़, कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मशरिक़ की तरफ इशारा करके, उंगली से इशारा करके उस तरफ इशारा किए और कहा कि इस तरफ से देखो, इन्नल फितना तहाहुना, बेशक के फितना यहाँ से निकलेगा, फितना यहाँ से पैदा होगा, मिन हैथु यतलाउ क़र्न शैतान, और इसी जगह से शैतान का सिंह भी निकलेगा। और जब सूरज वगैरह तुलू होता है तो शैतान, या डूबता है तो शैतान उस वक्त क्या करता है? खड़ा हो जाता है ताकि सूरज उसके दोनों सिंगों के दरमियान आ जाए। इसलिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस वक्त इबादत करने से मना फरमाया कि कोई आदमी नमाज ना पढ़े, सजदा ना करे, कि जब सूरज तुलू हो रही हो फजर के बाद, जो एक घंटा 20 मिनट के बाद होता है जवाल का टाइम, और एक मगरिब के पहले, मगरिब से पहले का जो वक्त होता है, उसे मना फरमाया गया, ख़ास तौर पर जनाजे की नमाज वगैरह भी उस पर ना पढ़ी जाए, क्योंकि शैतान अपने सिंह को उस पर हायर करता है, लेकर के आता है। और जो लोग उस वक्त इबादत करते हैं, शैतान अपने आप को ये फील करवाता है कि लोग देखो मेरी इबादत कर रहे हैं, मुझको सजदा कर रहे हैं, लिहाजा सजदा करने से उस वक्त मना कर दिया गया। ठीक है, तो फरमाया कि इराक़ की तरफ से, मशरिक़ की तरफ से फितने बहुत ज़्यादा पैदा होंगे। और कौन से फितने होंगे? फिर आगे एक हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई, अल्लाह मुबारक लना फ़ी शामिना, अल्लाह शाम के इलाके में, जो सीरिया है उसके इलाके में, तू क्या कर? बरकत अता फरमा दे। मुबारक लना फ़ी यमन, यमन के इलाके में तू बरकत अता फरमा दे।
और फिर हमारे नजद के इन इलाक़ों में, नजद का इलाका होता है शाम में और इराक़ में और यमन में, नजद के माने होते हैं एक ऐसी जगह, ऐसी ज़मीन जो ऊंची हो पहाड़ की तरह, थोड़ी मानिंद हो। हर इलाके में तकरीबन 10 नजद हैं, 10 नजद के इलाके हैं पूरे अरब में, यमन के, शाम में, इसी तरीके से इराक़ में। तो फिर इराक़ के बारे में जब बात आई तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि नहीं, इराक़ के बारे में कोई खैर की दुआ और कोई भलाई की दुआ नहीं होगी, क्योंकि इराक़ से फितने पैदा होंगे, फितने ज़ुहूर होंगे। अब हम हालात हाज़रा का मुताला करते हैं तो पूरी तरह से वाज़ेह होती है, मालूम होता है कि इराक़ में आज सहाबा इकराम के बड़े बड़े गुस्ताख वहीं मौजूद हैं। शियत का पूरा, जो शियों का पूरा गढ़ इराक़ में मौजूद है। उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु, उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु, उनके उनको जो शहीद करने वाला अबू लोलो फिरोज़ जो था, उसका कब्र इराक़ में है और उस कब्र के ऊपर बहुत बड़ी मज़ार है। और शिया लोग, इराक़ के लोग एक सहाबी रसूल को जो शहीद करने वाला, उसको जा करके सजदा करते हैं, उसकी इबादत करते हैं। और सहाबा किराम को वहाँ पर गालियाँ दी जाती हैं, आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा का नाम ले करके उनके ऊपर इल्ज़ाम, ज़िना का इल्ज़ाम लगाया जाता है। और ये राफजी, शिया और जितने भी चीज़ें हैं, मोतज़िला, जितने भी गुमराह फ़िरक़े जो पैदा हुए, सब का ताल्लुक़ इराक़ से है, सब का ताल्लुक़ इराक़ से है। जितने भी सहाबा इकराम के गुस्ताख हैं, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्ताख हैं, सब के सब इराक़ में पैदा हुए। अब वहीं से कुछ कुछ उनका लस्सी फुस्सी होता नहीं लग जाता है, जो कुछ दूसरे इलाक़े में, मालिक में, जिनमें से चंद मुल्क उसमें आ जाते हैं, सब लोग नहीं, उसमें से कुछ लोग ऐसे भी होते हैं, जैसे कि पाकिस्तान में कुछ लोग हैं जो मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी के नाम से एक था, जिसने नबी होने का दावा किया था कि मैं नबी हूँ, मोहम्मद के बाद मैं नबी हूँ, मुझ पर ईमान लाओ, वो भी मर गया। तो फरमाया कि जितने बड़े बड़े फितने होंगे, गलत गलत किस्म के ख्यालात कुरान और हदीस के छोड़ करके अपनी मनमानी तावील करने वाले, सब के सब लोग कहाँ से निकलेंगे? इराक़ से निकलेंगे। ऐसे लोग निकलना शुरू हो जाए तो समझ लो क़यामत करीब है। तो इराक़ से फितने निकल चुके हैं बहुत सारे, और क़यामत की आलामत भी करीब मुकम्मल हो चुकी है। इसी तरीके से छोटी अलामतों में से एक अलामत यह है कि कत्ल व गारत गिरी आम हो जाएगी, कत्ल आम होगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बैन यदय अस्साअ अय्यामुन युरफ़ऊ बिहा अल-इल्म, क़यामत के करीब करीब इल्म को उठा लिया जाएगा, वयन्ज़लु फ़ीहा अल-जहल, और जहालत हर जगह फैल जाएगी, यानी दीनी इल्म आहिस्ता आहिस्ता उठता चला जाएगा, और जहालत यानी जाहिल लोगों की ज़्यादा क्या होगी, बोलबाला हो जाएगी। इल्म हासिल करने की शौक़ किसी को नहीं होगा, लेकिन फतवा देने में हर कोई आगे होगा। हमारी राय, हमारी फ़िक्र ये है, हमारी सोच ये है, मेरा मतलब ये है, मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है इस मसले में। आपके अंडरस्टैंडिंग की, आपकी सोच की, फ़िक्र की इस्लाम में कोई ज़रूरत नहीं है। वो पहले से अपनी इस्लाम, अपनी तालीमात को पेश कर दिया है, उसके मुताबिक अपनी फ़िक्र को ढालना है, अपनी फ़िक्र को इस्लाम के ऊपर नहीं ढालना है। अपनी फ़िक्र में क्या करना है, इस्लाम का लगाम लगाना है, तब क्या होगा, इंसान सही दीन पर रहेगा। और आगे फरमाया, वयक्सरु फीहल हरज, और हरज बहुत ज़्यादा होगा। फरमाया, पूछा गया अल्लाह के नबी, हरज क्या है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? फरमाया, हरज अल-क़त्ल, अल-क़त्ल, हरज मतलब होता है कत्ल, यानी दुनिया के अंदर मर्डर बहुत ज़्यादा होंगे, कत्ल गारत गिरी बहुत ज़्यादा होगी। और ये क्यों होगी, एक दो पॉइंट के बाद आगे बताया जाएगा कि कत्ल का जो शरह आज दुनिया के अंदर बढ़ रही है, कत्ल गारत गिरी का माहौल जो बढ़ रहा है, डर भय, कानून का डर ख़त्म, और कॉन्स्टिट्यूशन का कोई लिहाज नहीं, कोई भय नहीं, कोर्ट का, कचहरी का उल्लंघन, ये तमाम चीज़ें जो हो रही हैं आज, इसकी एक रीज़न क्या है, वो एक दो पॉइंट के बाद आगे आएगा, उसको हम वहाँ पर डिस्क्राइब करेंगे, इंशाल्लाह बताएंगे। आगे चल करके अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि क़यामत से पहले झूठे दज्जाल पैदा होंगे,
यानी कुछ लोग ऐसे पैदा होंगे जो अपने आप को कहेंगे हम मेहदी हैं। भाई पाकिस्तान में एक निकला था पूरा चट और फिर बाल बड़े बड़े थे, अपने आप को जैसे कि होता नहीं है, अपने आप को ये जाहिर करने वाला कि हम थोड़े से हट के हैं, हम थोड़े से अलग हैं, लिहाजा तुम लोग हमको इमाम मेहदी मान करके मुझको आगे बढ़ाओ ले चलो। उसको बात करने का सलीका और शुरू भी नहीं था, उर्दू बोल रहा है, इमाम मेहदी कौन सी उर्दू बोलेंगे। उसको रद्द करने के लिए बहुत सारे दलील दिए गए कि इमाम मेहदी होने की एक सिफत भी तुम्हारे अंदर नहीं है, उसका नाम भी कुछ और था, उनका नाम तो मोहम्मद होगा लेकिन वो कहीं से जोड़ जाड़ के अपने नाम को मोहम्मद साबित करने पे तुला था। उसका रद्द होने लगा तो फिर वो साइड हो गया। उसके अलावा ईसा इस्लाम का दावा करने वाला कोई आया, फिर कोई नबी का दावा करने वाला आया, बहुत से लोग इस तरह पैदा हुए। और फरमाया झूठे नबियों का और दज्जालों का ज़ुहूर होता रहेगा, कुल्लुहुम यज़ामून अन्नहु रसूलुल्लाह, और हर आदमी ये बताएगा कि हम अल्लाह के रसूल हैं, अल्लाह के मैसेंजर हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन के हम अवतार हैं, लिहाजा तुम हमको मानो। फरमाया कि ये क़यामत की अलामत है, क़यामत से पहले पहले बहुत से लोग इस तरह पैदा होंगे, लिहाजा तुम लोग इस मामले में इल्म हासिल करना और नबी और रसूल होने के जो शरायत हैं, कंडीशंस हैं कि एक नबी होने की क्या क्या शरायत हैं, नबी कब तक होंगे, कब नबी का सिलसिला कब ख़त्म हो जाएगा, इसके बारे में जानकारी हासिल करना, ताकि इल्म होगा तो फिर किसी भी अरे गहरे नत्थु खैरा के पीछे आदमी आँख बंद करके अंधभक्त होकर के नहीं पड़ेगा, बल्कि उसके पास एक इल्म होगा, इल्म हासिल करने के बाद वो अपना आगे स्टेप लेगा, कदम बढ़ाएगा। तो सबसे पहले ये है सेल्फ स्टडी, खुद से मुताला करना, पढ़ना, जहाँ समझ में ना आए वहाँ पर उलमाए किराम से, मुफ्तियाने किराम से पूछना, इल्म हासिल करना, ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ख़ास तौर पर आजकल के यूथ के लिए, नौजवानों के लिए, क्योंकि अभी जो बूढ़े हैं 50, 60 साल, 70 साल के 10 साल बाद वो इंतकाल हो जाएंगे, मर जाएंगे, चले जाएंगे, लेकिन हम अभी जिस एज पे हैं, हम और आप 25 साल के हैं, 26 साल के हम और आप, हमारे एज सेम है, तो हम लोगों अगर बड़े होते हैं, हमारी जनरेशन जो आगे होने वाली है, उनको कौन सा दिन देखना पड़े, क़यामत के वो लोग कितने करीब हों, अभी हमारे सामने इतने फितने हैं, उनके सामने कौन कौन से फितनों का चैलेंजेस करना पड़ेगा, ये हम और आप नहीं जानते। तो हमें तैयार होना ज़्यादा ज़रूरी है, ताकि अपने बच्चों की हम उस तरह परवरिश कर सकें, हम खुद बच सकें, अपने बच्चों को बचा सकें। हर इंसान की एक फिक्र होनी चाहिए, ख़ास तौर पर यूथ की, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह कहफ़ में, जुमा के दिन पढ़ते हैं पूरे सूरह कहफ़ को, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यूथ के लिए सबक वाला सूरह बनाया, जितने भी नौजवान हैं सब सूरह कहफ़ को पढ़ें, कि पूरे समाज और माशरे को पूरा काया पलट उन्होंने मामला किया। 5-6 नौजवान थे, सूरह कहफ़ का मुताला यूथ के लिए बहुत ज़रूरी है, ताकि ख़ुद अपने आप को और अपने जनरेशन को हम बचा सकें। एक अलामत निशानी ये है कि माल व दौलत की फरावानी, ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट पॉइंट है, क़यामत की अलामतों में से छोटी अलामत एक ये भी है कि माल व दौलत की फरावानी होगी। इसको मैं थोड़ा सा डिस्क्राइब करना चाहूँगा, रोशनी डालना चाहूँगा, कि आज हर इंसान, हर लड़का हो, लड़की हो, मर्द हो, औरत हो, बूढ़ा हो, नौजवान हो, हर कोई ये सोचता है कि हमारा जो इनकम है या सोर्स ऑफ इनकम है, जो भी चीज़ है, पैसा हासिल करने का ज़रिया, ऑफिस के ज़रिए से हो, जॉब के ज़रिए से हो, बिज़नेस के ज़रिए से हो, छोटा मोटा शॉप के ज़रिए से हो, किसी भी चीज़ के ज़रिए से हो, हमारा बिज़नेस और आमदनी हमारे पास सहूलियत के साथ आ जाए, हर इंसान की ये फिक्र सोच होती है और होना भी चाहिए, तब आगे जाकर के आदमी सही तौर पर इल्म हासिल कर सकता है और दीन पर सही तौर पर प्रैक्टिस कर सकता है, वरना रोज़ी रोटी में परेशान रहेगा तो अमल कहाँ से करेगा। लेकिन उसके लिए कुछ क्राइटेरिया बताया गया है, कुछ बाउंडेशन बताई गई हैं, उसको ध्यान में रखना ज़रूरी है। कुरान और हदीस में, शरीयत में, इस्लामिया में कहीं भी ये मना नहीं है कि तुम 10,000 कमाओ या 20,000 कमाओ, उससे ज़्यादा नहीं कमा सकते, यहाँ छूट दी गई, तुम जितना कमा सकते हो, जितना भी तुम्हारे पास ताकत है, पावर है, चाहो दुनिया के मालिक बन सकते हो, मत जाओ, बन जाओ, कोई इशू नहीं है, कोई मसला नहीं है,
लेकिन हलाल ज़रिए से, डकैती करके या इसकी टोपी उसके सर, उसकी टोपी इसके सर करके, ऐसा करके नहीं करो। जिसका टोपी जिसके सर पे रहने दो, तुम अपना टोपी सही तौर पर इस्तेमाल करो और फिर उसके ज़रिए से पूरी दुनिया अगर चाहना चाहते हो तो पालो। हराम के ज़रिए से किसी का क्या करना है, अपने माल को, अपने घर को, बिल्डिंग को नहीं बनाना है, किसी गरीब का खून नहीं चूसना है, ये बताया गया। दूसरी बात, जहाँ खर्च करते हैं सही जगह, बस ये दो कंडीशन है। और इसी के बारे में सवाल होगी, कहाँ से कमाए, कहाँ खर्च किए। ठीक है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस आपके सामने बयान करूँ जिससे पूरी बात वाज़ेह हो जाएगी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फ़वल्लाहि लिल्फ़क्र वख़्शा अलैकुम, कि मैं तुम्हारे ऊपर फ़कीरी का खौफ नहीं रखता हूँ। यानी मैं तुम्हारे ऊपर फ़कीर होने का डर नहीं है कि मेरी उम्मत के लोग फ़कीर हो जाएंगे, गरीब हो जाएंगे, खाना पीना नहीं मिलेगा, भूखे सो जाएंगे, रोटी नहीं मिलेगा, चावल नहीं मिलेगा, रोटी बूटी का मसला होगा। नहीं, रोटी भी मिलेगा, बूटी भी मिलेगा, आराम से सब कोई खाएगा पिएगा। डर इसी बात का है, डर गरीबी फ़कीरी का और भूखमरी का नहीं है, डर यही बात का है कि इतना ज़्यादा मिल जाएगा कि माल समेटने में वो दुनिया में इतना मस्त मगन हो जाएंगे कि दीन को भूल जाएंगे। डर यहीं पर फरमाया, वला के नक्शा अलैकुम, लेकिन मुझे डर इस बात का लगा हुआ है कि मेरी उम्मत के ऊपर से, अंतबसुत अलैकुम दुनिया कमा बुसितत अला मन कान क़ब्लकुम, हदीस के अल्फाज हैं कि तुम्हारे ऊपर दुनिया खोल दिया जाएगा, चारों तरफ से इनकम ऑफ मनी, सोर्स ऑफ मनी, पैसा आने का ज़रिया हर तरफ से। एक आदमी के पास तीन तीन बिजनेस है, कारोबार है, हर तरह से, बाप डॉक्टर है तो बेटा इंजीनियर हो गया, हर तरफ से रास्ता खुला हुआ है। लेकिन उसका मामला ये होगा कि माल के धोखे में आ करके, दुनिया के धोखे में आ करके क्या करेगा वो, फतना फसूहा कमाता ना फसूहा। क्या मतलब, फतना फसूहा कमाता ना फसूहा, माल को जब वो देख लेंगे, पैसा में जब नज़र पड़ जाएगा तो नीयत ख़राब हो जाएगी और क्या करेंगे, फतना फसूहा, आपस में कंपटीशन शुरू कर देंगे। और ये क़यामत की अलामत में से एक है कि माल में एक दूसरे पे कंपटीशन करना, अगर वक्त होता तो हम इसको और डिफ़ाइन करते, वाज़ेह तौर से बताते कि आदमी एज एज के अतबार से, हर एज में हर इंसान एक दूसरे पर कंपटीशन करता है। कोई छोटा बच्चा होता है, अपने साथ बैठने वाले बच्चों से वो कंपटीशन करता है। एक खिलौना रखा हुआ है, एक बच्चा बैठा है, दो बच्चे बैठे हुए हैं, जब तक खिलौना रखा हुआ है कोई नहीं लेगा, कोई नहीं लेगा। एक बच्चे जहाँ खिलौना उठाया, दूसरा भी उसको डिमांड करेगा, हमको भी चाहिए। ये कंपटीशन नहीं है, है। थोड़ा ऊपर जाइए, 7 साल 8 साल 10 साल, दो तीन भाई घर में, घर में दो तीन भाई हों, उसका मामला ये है। घर में अगर कोल्ड ड्रिंक रखा हुआ है, एक बच्चा अगर पिएगा, दूसरे को चाहिए तो चाहिए, जब तक पहला बच्चा नहीं पिएगा दूसरा उसको तलब नहीं करेगा, नहीं मांगेगा, भूला हुआ है। लेकिन एक देख लिया तो दूसरे को भी चाहिए। ऊपर आइए थोड़ा, स्कूल और कॉलेजेस में, वहाँ पर हर चीज़ में, कपड़े में, इसके पास मोबाइल आ गया, अपने घर वाले को परेशान करेगा, मोबाइल चाहिए, वो देख लिया मोबाइल, अब उसको भी चाहिए। थोड़ा बड़ा होगा, कॉलेज गया, यूनिवर्सिटीज़ गया, वहाँ पर ये सब मामला है। मामला अब क्या है, हलाल तो हलाल, हराम चीज़ों में भी कंपटीशन। अभी हलाल की बात हो रही थी, हलाल पैसा वैसा हलाल चीज़ है, इस पे आदमी कंपटीशन कर रहा है आगे निकलने के लिए, अब यहाँ पर हराम चीज़ में भी कंपटीशन होती है। इसके पास एक गर्लफ्रेंड है तो मेरे पास भी होनी चाहिए, उसके पास दो है हमारे पास तीन होनी चाहिए, इसके पास एक दो गाड़ी है, ये कोई मजाक पर, रियल फैक्ट, ये फैक्ट है, एकदम फैक्ट है। अगर कोई इसको गलत साबित करता है तो कर दे, अभी क्या ख्याल है, ये कोई दर्स नहीं हो रहा है कि हम लेक्चर दें, पूरा बयान कर दें और चले जाएं। आप लोग बात कीजिए, कुछ कन्वर्सेशन हो रही है यहाँ पर, क्या ये मैं गलत बोल रहा हूँ? नहीं, जज़ाकल्ला, थैंक यू, शुक्रिया। तो आगे चल करके जॉब में लगे, वहाँ पर भी दिखता है कि मेरे क्लास में जो लड़का मेरे साथ था वो किस डिग्री पे गया, वो क्या कर रहा है और मैं क्या कर रहा हूँ, अगर वो बिज़नेस कर रहा है तो हम क्या कर रहे हैं। 40 एज हो गया है, अब वहाँ पर वो कंपटीशन करेगा अपने आस पड़ोस के साथ, मेरी सैलरी इतनी है, पड़ोस की कितनी सैलरी है। यानी हर एज में एक इंसान दूसरे इंसान से कंपटीशन करेगा, यह हदीस में है। और फरमाया कि यह क़यामत की अलामत है।
यहाँ तक कि बुढ़ापा होने के बाद भी जब आदमी बूढ़ा हो जाता है वहाँ पर भी कॉम्पिटिशन करता है कि मेरे सामने वाले के पास कितना बेटा बेटी है, मेरे पास कितना बेटे बेटी है। भाई तो अल्लाह ताला का देने का मसला है, जिसको चाहे दोनों दे, जिसको चाहे कुछ ना दे। वहाँ पर भी आके एक दूसरे को पूछेगा कितना बेटी बेटी, तुम्हारा बेटी क्या करता है, तुम्हारे बेटे क्या कर रहे हैं, तुम्हारी बेटी क्या कर रही है। अब इस चीज़ को पूछ करके आदमी अपने आप को डिमोटिवेट करता है, एक समझता है कि मेरा प्रमोशन हो गया, एक समझता है मेरा डिमोशन हो गया। अब इस चीज़ को बेस बना करके आदमी अपने आप को कामयाब और नाकाम समझता है। और फिर जब माल की फरावानी खूब ज़्यादा हो जाती है तो फिर क्या होगा, अभी जो गया था पिछले दो पॉइंट पहले, कत्ल व गारत गिरी। अब माल आपके पास भी बहुत ज़्यादा, हमारे पास भी बहुत ज़्यादा है। अब आप दो बंगला खरीद लिए, मेरे पास भी दो बंगला है लेकिन हमको तीसरा चाहिए, हम तीसरा ख़रीद लिए, आपको चौथा चाहिए। अब हम क्या करेंगे, आपको चौथा नहीं बनाने देंगे, आपके पीछे हम किसी गुंडा को लगा देंगे, किसी बदमाश को लगा देंगे, अब वो आपको मारेगा, पीछे पड़ेगा, परेशान करेगा। आपके पास ही पैसा है, आप फ़कीर थोड़ी हैं, आप मेरे पीछे किसी को लगा दिए, ठीक है। अब यहाँ चलते चलाते जलेसी की आग बुझी नहीं, हसद की आग बुझी नहीं, खूब ज़्यादा क्या करेगा आदमी, कत्ल करेगा। ये देख रहे हदीस का कनेक्शन, एक हदीस का दूसरे हदीस से कनेक्शन, कत्ल कत्ल आम हो जाएगी खूब ज़्यादा। किस वजह से, मालो दौलत की ज़्यादा है। आपके पास कोई पॉलिटिकल पावर है, मेरे पास पॉलिटिकल पावर नहीं है, आपके पास गुंडे मेरे पास नहीं है, आपके पास थाना के लोग मेरे पास नहीं है, अब सबके पास सब कुछ है, अब जो चाहे करो। आप कहाँ तक पहुँचते, आपकी पावर कहाँ तक है, मेरी पावर कहाँ तक है। अब ये चीज़ मामला आता है, फरमाया कि मुझे इसी बात का डर है कि हर तरफ से पैसा खूब खूब होगा और लोग इसी में हो करके रह जाएंगे और दीन के मामले में कोई किसी की फिक्र करने की तलाश नहीं होगा, किसी को दीन के बारे में सोचने का मौका ही नहीं मिलेगा। आज तक हमने कभी सुना है कि कभी किसी भाई में कुरान पढ़ने को लेकर झगड़ा हुआ हो, अरे तू एक पारा पढ़ लिया, हम दो पारा पढ़ेंगे, तो 10 मिनट दुआ करता है नमाज के बाद, हम 20 मिनट दुआ करेंगे, तुम 30 रोज़ रखे हो, अगले साल से हम 30 रखेंगे, ऐसा कहाँ मिलता है। इल्ला माशाल्लाह जो छोटे बच्चे होते हैं, घर में तरबियत अच्छी होती है, वो लोग देखते हैं कि नहीं माँ मम्मी अब्बू रोज़ा रखते हैं, हम भी रखेंगे, एक जोश होता है, जज्बा होता है। लेकिन बड़े होने के बाद सब चीज़ खत्म हो जाती है, दीन के ताल्लुक से कॉम्पिटिशन हमारे सामने। जबकि अल्लाह के नबी, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुरान के मामले में, दीन के मामले में एक दूसरे से आगे बढ़ने की कोशिश करो, वहाँ कॉम्पिटिशन करो, दुनिया के मामले में। इसलिए इमाम क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अगर मुझे मालूम हो जाए कि एक आदमी मुझसे दुनिया के मामले में कंपटीशन करता है तो मैं उसको आगे बढ़ा दूंगा कि जा तू दुनिया में आगे बढ़ जा, मुझे दुनिया नहीं चाहिए। लेकिन अगर मुझे ये मालूम हो कि कोई आदमी मेरे साथ दीन में आगे बढ़ने की कोशिश करता है, मैं उसको दीन के मामले में आगे नहीं बढ़ने दूंगा, दीन के मामले में मैं उसको पीछे करूंगा। और मेरी कोशिश रहेगी दिन और रात कि कैसे हम उसको पीछा करें सवाब के मामले में। ये था अकाबरीन, सलफ़ सालिहीन, सहाबा कराम का मामला, रवैया। और हमारा मामला उल्टा है कि हम दुनिया के मामले में कंपटीशन करते हैं। इसी तरीके से अलामत क़यामत में से एक अलामत ये है कि जाबिर हुक्मरान, ऐसे बादशाह पैदा हो जाएंगे, ऐसे बादशाह पैदा होंगे जो हो क्या करेंगे, जुल्म करेंगे, हुक्मरानी करेंगे, तो गलत सलत चीज़ जो भी चीज़ मन में आएगी अपने मन मुताबिक क्या करेंगे, हुकूमत करेंगे, जब चाहा जो चाहा फ़ैसला कर देंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्न तालिबक मुद्दतन औ शकत अन तरा क़ौमन यहदून फ़ी सख्तिल्लाह व यरजून फ़ी लअनतिही फ़ी ऐदीहिम मिस्ल अज़नाबिल बकर। फरमाया कि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि अगर तुम्हारी उम्र लंबी हुई तो तुम एक ऐसी कौम को देखोगे जो अल्लाह के गज़ब में सुबह करेगी, अल्लाह की लानत में शाम करेगी, उनके हाथों में बैलों की दूमों की तरह लाठियाँ होंगी। यानी कुछ भी हो सकता है, ओहदा, कुर्सी, कोई पावर जिसका वो गलत इस्तेमाल करेंगे, जहाँ चाहेंगे इस्तेमाल कर, अब गलत इस्तेमाल करेंगे तो अल्लाह की लानत नहीं बरसेगी तो क्या अल्लाह की रहमत बरसेगी, अल्लाह की लानत ही बरसेगी ऐसे लोगों पर। अब ऐसा बात नहीं है, ऐसी कोई मसला, ऐसा कोई मसला नहीं है कि जो किसी मुल्क का प्राइम मिनिस्टर हो बस वही इसमें है, नहीं, हर आदमी इसमें शामिल है। एक मस्जिद का ज़िम्मेदार भी अगर है तो वो कैसा हाकिम है, वो इंसाफ करता है कि नहीं करता है, उसका बिहेवियर लोगों के साथ कैसा है, उसमें भी उसकी पकड़ होगी। क्योंकि मस्जिद का एक हाकिम वो है, एक घर का एक गार्जियन वो भी एक हाकिम है, अपनी बीवी के साथ क्या मामला है, बच्चों के साथ क्या रवैया है,
माँ बाप के साथ डील कैसे करता है, कैसे कॉम्बिनेशन के साथ बीवी को और माँ को रखता है, ये तमाम चीज़ों के मामले में वो हाकिम है, उससे उसके बारे में सवाल की जाएगी। तो जाबिर हुक्मरान जुल्म करने वाले, यानी किसी को कोई चीज़ का फ़र्क नहीं पड़ता है कि वो क्या कर रहा है, जब जिसके मन में जो चाहा जैसा चाहा वो करने लगा। इसी तरीके से आगे फरमाया, क़यामत की अलामतों में से ये है कि औरतें कपड़े पहनने के बावजूद भी नंगी होंगी, ओरियाँ होंगी, कपड़े तो पहनी होंगी लेकिन फिर भी वो ऐसा मालूम होगा कि कपड़ा नहीं पहनी है। इसमें बहुत सारी है कि बहुत सारा शॉर्ट हो सकता है कपड़ा, या बहुत सारा पतला, बहुत ज़्यादा पतला, बहुत ज़्यादा बारीक कपड़ा हो जिससे जिस्म की नशीब व फराज दिखे, ये दोनों माना इसमें शामिल है। या फिर एक एकदम चुस्त, एकदम टाइट कि बदन का शेप हद व खाल दिखे, ये भी उसमें शामिल है। कि कपड़े पहनने के बाद भी जिस्म का पूरा आज़ा पता चले, इसको क्या कहते हैं? अल्लाह के नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि क़यामत से पहले सिनफान मिन अहलिन नार, दो किस्म की सिफत वाली औरतें जहन्नम में होंगी। लम अराहु बादू निसा उनका सियात उनारियात उनमाइलात उनमिलात अला रूसिहिन कास्तिमतिल बुख्त, एक वो औरतें उस तरह की औरतें कासियात उनआरियात जो एकदम बरहना की किस्म की, आरियात उनमाइलात उनमिलात कपड़े पहनने के बावजूद भी नंगी होंगी, और मायल होने वाली, मायल करने वाली अपनी तरफ लोगों को अट्रैक्ट करने वाली जहन्नम में होंगी। कास्तिमतिल बुख्त अपनी चोटी को, जूड़ा को सर के ऊपर बांधने वाली, यहाँ पर बांधने वाली, हराम है, औरतों के लिए जायज़ नहीं कि इतनी ऊपर जा करके जूड़ा करे, उनके लिए ऊपर करना जायज़ नहीं है। ऊँट की कुहान, जैसा कि कहा गया हदीस में, कास्तिमतिल बुख्त ऊँट का जिस तरह होता है कुहान निकला हुआ, उस तरह का करना जायज़ नहीं है, हराम है। तो यकीन ये चीज़ क्या है, समाज में आम है, माशरे में आम है, हर गली में हर कूचे में आपको इस तरह की चीज़ें देखने को मिलेगी। ये क्या है? क़यामत की अलामतों में से एक बहुत बड़ी अलामत है जो छोटी छोटी में शुमार किया जा रहा है अभी। उसके बाद इसी तरीके से क़यामत की अलामतों में से एक अलामत ये होगी कि इल्म का ख़ात्मा और जहालत का इजाफा, ये भी एक इंटरेस्टिंग पॉइंट है, बहुत ही ज़्यादा समझने वाली चीज़ है। इल्म की जब बात आती है तो आदमी को हसास होना पड़ता है। इस ज़िम्न में, इस कॉन्टेक्स्ट में एक हदीस है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब्दुल्लाह बिन अम्र रज़ी अल्लाह अन्हु रावी हदीस हैं, वो कहते हैं इन अल्लाह के, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन अल्लाह ला यक़बिज़ुल इल्म इंतज़ाअन यन्ज़िउहू मिनल इबाद वलाकिन यक़बिज़ुल इल्म बिक़ब्ज़िल उलमा, कि बेशक के अल्लाह ताला इल्म को इस तरह से नहीं उठाएगा कि किसी आदमी का सीने से इल्म को उठा ले। कि एक आदमी हाफिज़ कुरान है, रात में सोया, सुबह उठा तो पता चला जा मेरा सीना से कुरान निकल गया, ऐसा नहीं होगा। दिन भर हाफिज था, एक दिन बाद कुरान पढ़ने जा रहा है तो अरे कुछ याद ही नहीं आ रहा है, कुरान क्या होता है, भूल गया? नहीं, दिमाग से कोई भूलेगा नहीं, या सीना से कुछ खाली नहीं होगा, जो इल्म हासिल कर लिया वो तो रहेगा सीना में। वलाकिन यक़बिज़ुल इल्म बिक़ब्ज़िल उलमा, और ऐसा भी नहीं होगा कि लाइब्रेरी गया आदमी, बहुत सारी बुक्स रखी हुई हैं किताब, सुबह लाइब्रेरी गया देखा रे पूरी लाइब्रेरी खाली, किताब कहाँ चला गया, आसमान में उड़ गया क्या, इल्म अल्लाह ताला उठा लिए, किताब उठा लिए? नहीं, किताब तो रहेगा अपनी जगह पे। वलाकिन यक़बिज़ुल इल्म बिक़ब्ज़िल उलमा, अल्लाह ताला उलमाए किराम को, बड़े बड़े उलमा को जो दीन के जानकार हैं, इमाम साहब लोगों को अल्लाह रब्बुल आलमीन वफात दे देगा, मौत दे देगा, और वो लोग दुनिया से उठ जाएंगे। लिहाजा उलमा के मरने की वजह से, इंतकाल होने की वजह से, अल्लाह को प्यारे होने की वजह से इल्म दुनिया से उठता चला जाएगा। अब किताब आपके सामने हज़ारों हो, सही बुखारी हो, कुरान हो, हदीस हो, मोहतरम मालिक हो, पूरी किताब आपके सामने रखी हुई हो, जब तक उसको कोई पढ़ाएगा नहीं, समझाएगा नहीं, कहाँ से पढ़िएगा, कहाँ समझिएगा? तो समझाने वाला ही अगर दुनिया में न रहे इमाम साहब या उलमा, तो फिर क्या होगा, इल्म उठ जाएगा। फिर जो आदमी चाहेगा क्या होगा, जहालत में इजाफा। आगे फरमाया, जब उलमाए किराम वफात पा जाएंगे, अभी 1980 से लेकर 1980 से लेकर के 2020 तक, कोरोना काल तक, ये 40 सालों में आप लिस्ट उठाइए, गूगल कीजिए, गल्फ़ में और इंडो पाक में और फिर पूरे मुल्क में, पूरी दुनिया में कितने आलिम, कितने मुफ्तियान इस दुनिया से वफात पा चुके हैं,
आप सर्च कीजिए, ऐसा हिस्ट्री में आपको नहीं मिलेगा। अचानक कोई वफ़ात हो रही है, कोई कोरोना की वजह से वफ़ात हो रहे हैं, कोई शहीद हो रहे हैं, बहुत से मिले। फरमाया कि उलमा उठा लिए जाएंगे। फरमाया वला कि यकबिज़ुल इल्म बिकब्ज़िल हत्ता इज़ा लम यबक़ा आलिमुन, और फिर रिवायतन हत्ता इज़ा लम यबक़ा आलिमन, यहाँ तक कि दुनिया में उलमा की कमी हो जाएगी, आलिम मौली साहब नहीं मिलेंगे कोई नमाज़ पढ़ाने वाले, बहुत मुश्किल से कहीं मिलेगा, तो आदमी खोश करके लाएगा कि भाई नमाज़ पढ़ा दीजिए कुछ, आपको हम लोग वक्त के लिए अब जो वक्त निकालेंगे हम उसका तनख्वाह दे देंगे। आप नमाज़ पढ़ाएंगे उसका पैसा तो नहीं दे सकते, कुरान पढ़ाइएगा उसका पैसा तो नहीं दे सकते, ज़िंदगी भर नहीं दे सकते, लेकिन आप जो टाइम दे रहे हैं हमको महीना भर हमारी मस्जिद में रह करके तरबियत कर रहे हैं, हम उस टाइम का पैसा आपको देंगे। इस तरह हो जाएगा। फिर क्या होगा, इत्तखदन नास रूसन जुहालन, फिर लोग अपना पेशवा, अपना रहबर, अपना लीडर, अपना इमाम उन लोगों को बनाएंगे रूसन जुहालन, जो समाज और माशरे में जाहिल किस्म के लोग होंगे। यानी स्टेटस तो होगा, आने जाने वाला सलाम करेंगे, अस्सलाम वालेकुम, खैर चचा और सब ठीक है, सब कैसे ठीक चल रहा है ना, तो लोग समझते हैं कि समाज में माशरे में ये बड़े हैं, लेकिन दिन के तवार से ज़ीरो हैं, लेकिन चूंकि समाज में वो बड़े हैं तो लोग समझेंगे चलो ये तो हमारे बड़े हैं, बुज़ुर्ग हैं, दाढ़ी भी है, टोपी भी लगा रखते हैं 24 घंटा, कुर्ता पजामा उतारते नहीं हैं, हमेशा दम जुब्बा कुबा में रहते हैं, हाँ वो तो आम आदमी है। लेकिन आदमी इन सब चीज़ों को देख करके आइए नमाज़ पढ़ा दीजिए ना, इमाम साहब नहीं मिल रहे, अब वो आदमी जब नमाज़ पढ़ाने खड़ा होगा ना अलीफ़ बाय का अलीफ़ का अब पता होगा ना बाप इस बू का, ना बू पता होगा ना बी पता होगा, अब वो नमाज़ पढ़ाने खड़ा होगा तो क्या पढ़ाएंगे, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमान रहीम मालिक यौम अद्दीन इय्याका नअबुदु, पूरा नमाज़ ख़राब, इनवैलिड नमाज़ का बिल्कुल नहीं है। कहाँ से नमाज होगी जब आपका प्रोनाउंसिएशन सही नहीं है, आपके मखरज सही नहीं है, कुरान पढ़ने का तरीका आपको सही नहीं है, आप नमाज़ पढ़ा रहे हैं कहाँ से होगा। ये कलकत्ता की सिर्फ बात नहीं है, आप कलकत्ता के इलाके से आप बिहार जाएं, झारखंड जाएं, इंडो पाक जाएं, मसाजिद में आप देखें, मुताला करें। मैं चूँकि जाता हूँ पूरे हिंदुस्तान के बहुत सारे इलाके में, बिहार वगैरह ज़्यादा जाना होता है प्रोग्राम के लिए, दर्स के लिए, हर मस्जिद से पाला पड़ता है, मुलाकात होती है इमाम साहब लोग से, पता चलता है कि इमाम साहब थे अभी 1 साल हुआ 2 साल हुआ चले गए, फिर 1 साल हुआ वो चले गए, हर साल नए नए इमाम साहब आ रहे हैं, कभी किसी को निकाल दिया गया कि अरे आपका मामला ये ठीक नहीं है, आपका वो ठीक नहीं है, आपका वो ठीक नहीं है, अब वो सब निकलते जा रहे हैं, फिर लास्ट में जो सदर साहब होते हैं जाहिल किस्म के, या जो सेक्रेटरी होते हैं अनपढ़ किस्म के, दिन के मामले में नॉलेज नहीं होती है, उनको एटलीस्ट मजबूरी में खड़ा किया जाता है नमाज़ पढ़ा दीजिए। ये क्या वो ये हदीस है, ये कोई मजाक वाली बात नहीं, हदीस है। हत्ता इज़ा लम यबक़ा आलिमन, यहाँ तक कि कोई आलिम नहीं बचेगा, इत्तखज़ अन्नास रूसन जुहालन, फिर लोग जाहिलों को अपना सरदार बना लेंगे, जुहाल जाहिल की जमा है, सरदार बना लेंगे, दीन का रहबर पेशवा बताएंगे, और फिर जब आदमी देखेगा अरे नमाज़ पढ़ाते हैं, पूछेगा अरे ज़कात कैसे देंगे, ज़कात देने का तरीका बताइए, तो अरे वो जाहिल है वो क्या बताएगा, रमज़ान को रोज़ा रखना है कैसे रखेंगे, अब कोई नमाज़ पढ़ा दिया तो आदमी समझेगा कि वो दीन के बारे में भी सब जानते होंगे, अब उनसे पूछेगा। आगे पूरी हदीस अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबानी, फरमाए फसुइलु फफ्तऊ, मैं एक बात भी एक लफ्ज़ भी अपने तरफ से नहीं बोला हूँ, हदीस चल रही है, फसुइलु फफ्तऊ, फिर लोग उन्हीं लोगों से सवाल करेंगे क्या आप ज़कात बता दीजिए, रोज़ा बता दीजिए, कैसे रखा जाएगा, क्या मामला है, फफ्तऊ, और वह फतवा दे देंगे। वो बदबخت कमबخت ये भी नहीं बोलेगा अरे मुझे नहीं पता है, हम तो आलिम थोड़ी हैं, जाके किसी इमाम साहब से पूछो, वो धड़ल्ले से एकदम फतवा भी दे देगा, और फतवा की एक लिस्ट भी लगाएगा कि जिसको जो पूछना हो हमसे पूछिए आकर के। कभी कोई आलिम आपको इस तरह नहीं मिलेगा कि जो नहीं आता हमसे पूछिए ना, हमसे काहे नहीं पूछते हैं, ऐसा कोई नहीं बोलेगा। किसी को अगर नहीं पता होगा तो मना कर देगा, नहीं भाई मुझसे नहीं पूछिए, हमसे कोई बड़े उनसे पूछिए। एक इल्म है, इल्म एक चीज़ है, एक अमानत है, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात है, ज़बान से कोई गलत ना निकल जाए, कोई गलत अमल ना कर ले, गलत वजीफ़ा ना बता दे कि गलत अमल करने लगे तो गुनाह हमको मिले, तो जो आलिम होगा वो अपनी ज़ुबान को बगैर स्टडी के बगैर मुताला के नहीं खोलेगा। एक जाहिल क्या करेगा, फ़ाफ़ता बग़ैर इल्म, बग़ैर इल्म यानी बग़ैर इल्म के बग़ैर जानकारी के फतवा देगा, फ़ज़ल्लू वज़ल्लू, वो ख़ुद भी तो गुमराह होगा और समाज और माशरे और सोसाइटी के लोगों को भी क्या करेगा, गुमराह कर देगा। यह सही बुखारी की हदीस है, हदीस नंबर 100। मैं हदीस नंबर इसलिए बता रहा हूँ कि यह हदीस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है,
मैं हर हदीस में हदीस नंबर के साथ बताता हूँ, लेकिन यहाँ पर ख़ास बता रहा हूँ कि हर हदीस इस हदीस को पढ़ा जाए और उलमाए किराम की इज़्ज़त और वक़ार को देखा जाए कि हो सकता है कब तक ये रहें, ख़त्म हो जाएँ, ठीक है। और आदमी स्टडी पे आगे बढ़े, मुताला पे आगे बढ़े, इल्म हासिल करने में आगे बढ़े, ताकि वो किसी को कुछ बता सके। ये सिर्फ आलिम के काम नहीं है कि वो दावत का काम करे, दूसरे लोग भी दावत का काम कर सकते हैं जितना जानकारी हो उसके अतबार से, अपने अपने लेवल के अतबार से। और ये चीज़, ये मामला हमारे समाज में बहुत ज़्यादा फैला हुआ है, ठीक है। आगे चलते हैं, गाना बजाना आम हो जाएगा, हर आदमी गाना बजाने को क्या करेगा, हलाल समझेगा, सूदखोरी को हलाल समझेगा, गुनाहों को हलाल समझेगा। एक आदमी एक गुनाह को गुनाह समझता है, हराम समझता है, लेकिन फिर भी करता है, तो उसको उतना ही गुनाह मिलेगा जितना वो गुनाह कर रहा है। लेकिन एक आदमी गुनाह को नेकी समझ ले, हराम चीज़ को हलाल बना ले अपनी तरफ से, फिर करे, तो ज़्यादा गुनहगार कौन हुआ? जो गुनाह को हलाल समझ के कर रहा है। एक आदमी मूवी देख रहा है और उसको पता है कि अरे गुनाह का काम है, लेकिन फिर भी देख रहा है, तो उसको वो गुनाह तो मिलेगा, लेकिन सिर्फ उस गुनाह का जो गुनाह है वो उतना ही मिलेगा। लेकिन एक आदमी बोले नहीं, मूवी देखना जायज़ है, हलाल है, नेकी है, सवाब है, और फिर वो देखने लगे, डबल गुनाह मिलेगा। एक तो आपने हराम को हलाल किया और फिर उसके बाद देखे भी, तो ज़्यादा बड़ा गुनाह ये है। एक आदमी सूद को हराम समझता है, एक आदमी सूद को हलाल समझ रहे, नहीं इंडिया में सूद हलाल है, और फिर वो इसको इस्तेमाल करने लगे, गुनहगार होगा। एक आदमी नमाज नहीं पढ़ता है लेकिन मानता है कि नमाज पढ़ना चाहिए, वो नहीं पढ़ रहा है। एक आदमी सिरे से मान ले कि नमाज पढ़ना नहीं चाहिए, फ़र्क है कि नहीं? फ़र्क होगा। तो इसलिए गाना बजाना और जो म्यूज़िक है वो किस क्या है, हराम है, ठीक है। उसमें क्या है, ये चीज़ फैल गई, आम है। एक आदमी कुरान शरीफ सुन रहा है हेडफोन लगा के, हाँ यूट्यूब से, अब कुरान सुनते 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 अचानक यासीन वल कुरान अल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन, दो तीन आयत हुआ, अचानक से गाना बजने लगा, क्या चीज़ भाई, ऐड आ गया। अब 30 सेकंड तक आपको गाना सुनना ही पड़ेगा। आप ज़्यादा क्या कर सकते हैं, 4-5 सेकंड के बाद आपको स्किप का अगर ऑप्शन आ गया तो स्किप कर सकते हैं, या फिर ज़्यादा साउंड को आप पूरा म्यूट कर दीजिए, कर सकते हैं। यानी कि कहने का मतलब ये है कि गाना और म्यूज़िक का रिवाज आम हो जा रहा है। आदमी कोई बयान भी सुन रहा है, कोई तकरीर भी सुन रहा है, तो बीच में गाना का ऐड आ रहा है, म्यूज़िक के साथ ऐड आ रहा है। कोई ऐसा ऐड नहीं है, कोई भी ऐड हो, कोई गाड़ी का भी ऐड आता है, उसमें म्यूज़िक आपको दाखिल कर दिया जाता है। तो गाना बजाना और म्यूज़िक को हलाल कर लिया जाएगा, और कदम कदम पर पे क्या किया जाएगा, इसको उठा लिया जाएगा, सब लोग इसको इस्तेमाल करने लग जाएंगे। ये क़यामत की चंद अलामत थी, इसके अलावा और भी बहुत सारी अलामतें हैं, इंशाल्लाह उसको बाद में कवर किया जाएगा, छोटी छोटी अलामतों को। इस स्पीच को हम लोग यहीं पर इस क्लास को ख़त्म करते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन से हम दुआ करते हैं कि रब्बुल आलमीन हमें दुनिया में रखे ईमान पर रखे, खात्मा हो ईमान पर खात्मा हो, और जो भी चीज़ बताई गई है उसको सही तौर पर हमें समझने की, और इन तमाम गुनाहों से जो बताई गई है उससे दूर रहने की अल्लाह तौफीक अता फरमाए, हमारे खुद की अल्लाह ईमान की हिफाज़त फरमाए, हम सब लोगों की ईमान की हिफाज़त फरमाए, आने वाले नस्ल की जनरेशन की ईमान की हिफाज़त फरमाए। आमीन। अक़ुल क़ौली हाज़ा वअस्तग़फिरुल्लाह लि वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन। सुभानकल्लाह बिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता वअस्तग़फिरुक वअतूब इलैक। हाँ कुछ पूछ सकते हैं इंशाल्लाह। हाँ ठीक है, कोई बात नहीं है, कोई बात नहीं, कोई भी किसी मसला, कोई भी चीज़ कोई मसला है, फिर पूछ सकते हैं, पता होगा बताएंगे, नहीं पता होगा बोल देंगे, माफ़ी कर लेंगे भाई। बड़ा बात ये कि मतलब क्या होता है कि समझता है ना आदमी, एक चीज़ क्या है ना, आदमी समझता है कि सारे इमाम साहब है, मौली साहब है, अरे वाह, यानी कि समझता है कि आसमान वाले एकदम ऊपर वाले, कोई फरिश्ता है या कोई है, भाई वही आदमी है, वही इंसान है, वही गोश्त पोस्त है, वही हड्डी है, वही खाना पीना है, कोई पर अलग से लगा नहीं है कि अब दर्ज दे के निकलेंगे तो उड़ जाएंगे आसमान, मुलाकात नहीं होगा, वही चीज़ है, वही समाज में रहना है, उठना बैठना है, तो एकदम फ्री हो करके जो भी चीज़ है बात कर सकते हैं। असल यही चीज़ है, इस चीज़ को ख़त्म करना है उलमा में और अवाम में, ये चीज़
कमी है, इसीलिए दूर होते हैं। अब डरता है पूछने में या कुछ पर्सनल चीज़ पूछ नहीं पाता है, फ्री होकर के अभी नहीं पूछने, शर्म लग रहा है पूछने में, अकेले पूछ सकते हैं, बाद में पूछ सकते हैं। सेशन में अगर वो तो आदमी को एक ये मिलता है, आदमी एक सवाल एक क्वेश्चन कर सकते हैं, सवाल में आदमी थोड़े ना कोई पैसा मांग रहा है, अगर है ठीक है, जबरदस्ती मत निकालेंगे सवाल की, जबरदस्ती हमको करना ही है कुछ ना कुछ, अब सब कोई कर रहा था वो भी करना ही पड़ेगा, ज़रूरी नहीं है, अगर है तो ऐसे कुछ ठीक है, टाइम ले लेते हैं, टाइम ले लेते हैं, अगर नहीं होगा तो फिर ख़त्म कर देंगे, अगर होगा तो देखा जाएगा। इसी में से कैफे ऐसे बात है, अच्छा इसमें से दुनिया से जो दीनी तालीम है कैसे ख़त्म होगा, क़यामत की एक अलामत बताई गई है कि इल्म ख़त्म होगा, दीनी तालीम आहिस्ते आहिस्ते ख़त्म होता जाएगा, उठता जाएगा। अभी पिछले हफ्ता खिदरपुर में मेरा जुम्मा खुतबा था, ये टॉपिक था कि इल्म उठेगा, तो हम 10 रीज़न बताए थे, 10 पॉइंट्स कि कैसे कैसे उठेगा। तो एक अभी बताया गया आपको कैसे उठेगा, हदीस के अकॉर्डिंग, अभी हदीस में बताई गई है, सही बुखारी की हदीस नंबर 100 थी, अभी सुने ना, उलमा ख़त्म हो गए मतलब कैसे, हवा में उठा लेंगे नहीं, उसमें पूरा डिफिनेशन है पूरा, हाँ ये बोलना ज़रूरी है, उनमें उठाने की बात सही है आपका, आपका इंटेंशन सही था कहने का, लेकिन जो अल्फाज है पूरा वाज़े हो जाना चाहिए। वेरी गुड, नाइस, जज़ाकल्लाह खैर। उलमा को वफात देके उलमा को अल्लाह ताला उठा लेंगे दुनिया से, और फिर इल्म इस तरह से उठता चला जाएगा। असल क्या है, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह उनके बारे में आता है कि उनसे पूछा है किसी ने कि इतना दर्स होता है, इतना प्रोग्राम होता है, इतने क्लासेस करते हैं, इतना हदीस आपको याद है, एक आदमी 100 आदमी को खड़ा किया गया, 100 आदमी हदीस पढ़ा उल्टा सीधा गलत सलत, वो खड़ा होकर के बता दिए तुम सही गलत हदीस पढ़े थे सही ये है, तुम गलत पढ़े सही ये है, सब आदमी को पूरा खड़े खड़े हदीस कहाँ कहाँ कौन गलती किया बता दिया। आदमी पूछा कैसे किए आप, कैसे करते हैं, तो जवाब क्या दिया मालूम है, कहा कि मैं इल्म को नोट करता हूँ, मैं इल्म को लिखता हूँ और उस पर नज़र दौड़ाता हूँ, इल्म लिखता हूँ और उस पर नज़र दौड़ाता हूँ, उतना पढ़ना नहीं है, घिस्सा नहीं है, रट्टा नहीं लगाना है, घिस्सा पट्टी कुछ नहीं करना है, आप उसको जो बताया जा रहा है नोट जो है पॉइंट बताया गया, इल्म उठा लिया जाएगा। नंबर एक कैसे उठाया जाएगा, एक लिख दिए हदीस नंबर क्या है 100। दूसरा पॉइंट, अब आपका डायरी एक बन गया, महीना भर में हफ्ता भर में एक बार पेज पलट लीजिए, बस हमेशा आपको ये चीज़ क्या होगा याद रहेगा। जब कोई बोलेगा क़यामत की कुछ अलामत बताओ ना, क़यामत में क्या क्या हो सकता है, उससे पहले क्या क्या होगा, आप फटफट खड़ा होकर के 5-10 से गिना दीजिएगा, आप पढ़े भी नहीं हैं, उसको याद भी नहीं किए, कुछ नहीं किए, नज़र दौड़ाना इनफ है, नज़र दौड़ाने से, नज़र को दौड़ाइएगा जब लिखा होगा तब, रिटर्न में लिखा होगा तब नज़र दौड़ाना है, तो सबसे बड़ा बेनिफिट ये होगा कि आपको याद रहेगा, इल्म लिखने से याद होता है, और आपके पास एक नोट्स रहेगा और आपको पता लगेगा कि हाँ हम कुछ, हमको पता है, हम कुछ जानकारी हासिल, ये एक बहुत बड़ा फ़ायदा है। इसके अलावा बहुत सारा और भी है, राइटिंग आपकी अच्छी होगी, राइटिंग स्किल अच्छा होगा आपका, बहुत सारा निकालेंगे तो बहुत सारे बेनिफिट इसमें होगी, आपके नज़र भी जो है कि अच्छा से कैच करेगा आपकी, कि हाँ हम फटाफट जो बोल रहे हैं लिख रहे हैं, डेडिकेशन जो होता है आपका इमला वो अच्छा हो जाएगा, जो सुन रहे हैं हम लिख रहे हैं फटाफट, तो बहुत सारे फ़ायदे हैं इसमें। हाँ मेरे साथी हैं लोग, मतलब हमसे पढ़ते थे बहुत सारे, दोस्ती हैं लेकिन पढ़ते हैं लोग, हम लोग का दरमियान इस तरह कुछ नहीं है कि हम टीचर हैं तुम मेरा स्टूडेंट हो, हम लोग दोस्त हैं लेकिन पढ़ाते हैं हमें लोग सब कोई, अल्हम्दुलिल्लाह
सब के पास नोट्स हैं मोटी मोटी, तौहीद के बारे में, अकीदा के बारे में, नमाज के बारे में, कौन हदीस कहाँ है, पूरा नोट्स बना करके रखा है वो लोग। इंशाल्लाह एक बार तो हम लोग तो आए थे, पूरा टीम को लेकर हम लोग ग्रुप लेकर के आते आए थे रमज़ान फैसल, आते रहते थे लोग हम लोग। हाँ तो इंशाल्लाह लेकर के आएंगे तो आप लोग से मिलाएंगे। तो उस तरह हम चाहते हैं कि आप लोग भी एक दोस्त की तरह सर्कल बनाए, कोई टीचर स्टूडेंट की बात नहीं है, और एक नोट्स तैयार करें, मोटी डायरी लें 200 पेज की जो भी है उसको तैयार करें, और फ़ोन नंबर वगैरह रहेगा, कहीं भी कुछ पूछना हो, कुछ भी चीज़ है, बातचीत करना हो, कोई बात नहीं। और कुछ जाहिद भाई? हाँ इंशाल्लाह हर संडे को, इतवार को अलग अलग उलमा मुख्तलिफ टीचर लोग इंशाल्लाह अलग अलग फ़न लेकर के, अलग अलग टॉपिक लेकर के आपके सामने आएंगे। तो आप लोग को इसमें ज़रूरी होगा कि पहले जो काम होता है आप लोगों को पता ही है, डेट को मेंशन करना कि कौन सी तारीख में, और स्पीकर कौन थे उनका नाम लिखना, और टॉपिक क्या था उनका ये लिखना, और उस टॉपिक में कितने पॉइंट्स थे, ये आपका पूरा एक सीरियल वाइज होना चाहिए कि ये हफ़्ता ये आए थे, ये टॉपिक था, ये पॉइंट था, फिर ये आए, ये आए, ये आए। इस तरह इंशाल्लाह क्लास चलेगा, तो जितना भी क्लास होगा 15-20 क्लास होगा तो आपके पास एक स्पीच तैयार हो जाएगा, आप कहीं भी आप पोडियम वगैरह में खड़ा होकर कुछ भी आप किसी को नसीहत कर सकते हैं, बता सकते हैं। ये भी तो बहुत हम लोगों को दावा इंशाल्लाह, यानी कि नेक्स्ट ईयर प्रोग्राम, तो उसमें खुद हमारे लड़के स्पीच दे। हाँ क्योंकि इंडिविजुअली आप लोगों भी काम कर रहे हैं ना, हम लोग स्टेज वाइज कर रहे हैं अपने इलाके में, हम लोग ऐसे इंडिविजुअली रास्ता चौराहे में कभी गए, खड़ा होकर कुछ बात करना हुआ, कुछ दावत दे दिए, कुछ बता दिए, कुछ किसी को समझा दिए, कुछ तबलीग कर दिए, फला फला। लेकिन आप लोगों को भी जो सर्कल ज़्यादा है, कॉलेज में अलग सर्कल, जॉब में अलग सर्कल, मोहल्ला में अलग सर्कल, बाहर घूमने जाते हैं उसका अलग सर्कल, हर अलग अलग सर्कल होता है, तो हर सर्कल में अगर काम करेंगे तो इंशाल्लाह फ़ायदा आप ही का होगा। क्योंकि वो दोस्त दोस्त ही नहीं है, वो दोस्त दोस्त ही नहीं है जो किसी का भला ना चाहे, मुँह पर खूब तारीफ़ कर दिया और पीठ पीछे बुराई कर दिया, दोस्त थोड़ी है। सामने आपका बुराई में साथ दे दिया लेकिन अच्छाई में आपको साथ नहीं दिया, कभी नमाज़ पढ़ने के लिए नहीं बोला है लेकिन मूवी देखने जाएंगे साथ में लेके चले जाएंगे, तो दोस्त थोड़ी हो गया। जो अच्छाई की तरह आपको लेकर के जाए असल दोस्त वही है। दलील सूरह, इसमें सूरह ज़ुखरुफ में आयत नंबर 38-39, अखिल्ला मतलब होता है दोस्त, दोस्ती यारी। जैसे इब्राहिम सलाम को बोलते हैं ना इब्राहिम खलीलुल्लाह, इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह के दोस्त हैं, तो इब्राहिम का खुल्ला का खलील का प्लूरल है अखिल्ला, यानी अखिल्ला यौम इज़िम के क़यामत के दिन जितने भी एक दूसरे के दोस्त हैं, बाज़ुहुम लिबाज़िन अदुवुन, सब एक दूसरे के दुश्मन हो जाएंगे, अदु मतलब होता है दुश्मन हो जाएंगे, इल्लल मुत्तकून, इल्लल मुत्तकून क्या, सिवाय नेक लोगों के दोस्त के, सिवाय मुत्तकियों के, जो दीन के मामले में एक दूसरे से कनेक्शन रहा, एक दूसरे को कोऑपरेट किया, दीन के मामले में आगे बढ़ाया, ये दोस्ती मरने के बाद भी कायम रहेगी। इसके अलावा जो आपकी यारी दोस्ती है स्कूल वाली, कॉलेज वाली, स्टडी वाली, जो भी चीज़ है बिज़नेस वाली, बिज़नेस पार्टनर वाला, वो सब के सब क्या होंगे, ख़त्म, कोई किसी को नहीं पहचानेगा, लेकिन एक दोस्त दूसरे दोस्त को याद रखेगा, तो ये बेनिफिट फ़ायदा है। क्या चीज़, हाँ हो गया ठीक है।